सुबह का वक्त था, स्टेशन अभी पूरी तरह जागा नहीं था। प्लेटफॉर्म पर हल्की सी धुंध थी और चाय की महक हवा में घुल रही थी। दूर से एक नीली रेलगाड़ी आहिस्ता आहिस्ता नजर आई। उसकी सीटी ने खामोशी को छू लिया और सफर ने आंखें खोल दी। मैंने अपना छोटा सा बस्ता उठाया और खिड़की के पास वाली सीट चुन ली। ट्रेन धीरे धीरे चल पड़ी, जैसे वक्त अपनी कहानी लिखने लगा हो। पीछे छूटे प्लेटफॉर्म हाथ हिलाकर अलविदा कह रहे थे। हर चेहरा एक लम्हा था जो धीरे धीरे धुंधला होता गया। खेतों के दरमियां से रेल हवा की तरह गुजरती रही। सरसों के फूल मुस्कुरा रहे थे और धरती गीत गा रही थी। दूर एक पुरानी पानी की टंकी सूरज की रोशनी में चमक रही थी। उसके पास एक छोटा गांव था जहाँ बच्चे रेल को देखकर हाथ हिला रहे थे। मैं भी मुस्कुरा दिया बिना किसी वजह के। कभी कभी अजनबी खुशियाँ सबसे गहरी होती है। रेल एक लंबी सुरंग में दाखिल हुई। हर तरफ अंधेरा छा गया, मगर कुछ ही लम्हों बाद रोशनी दोबारा मिल गई। तब समझ आया, हर मुश्किल हमेशा नहीं रहती। हर सुरंग का एक दूसरा सिरा होता है जहाँ रोशनी इंतजार करती है। पहाड़ों के पास से गुजरते हुए हवा और ठंडी हो गई। बादल इतने करीब थे जैसे हाथ बढ़ाओ तो छू लो। एक बुजुर्ग अपनी डायरी लिख रहा था। उसकी आंखों में सुकून था। मैंने पूछा, क्या लिख रहे हैं? वो मुस्कुरा कर बोला, सफर कभी याद नहीं रहता, उसके एहसास याद रहते हैं। मैं देर तक उस बात को दिल में दोहराता रहा और खिड़की के बाहर बदलते मंजर देखता रहा। एक नदी रेल के साथ साथ बह रही थी। कभी करीब कभी दूर, जैसे दो पुराने दोस्त बिना अल्फाज के साथ चल रहे हो। दोपहर को सूरज तेज हो गया, मगर हवा नरम रही। पेड़ पीछे की तरफ भागते नजर आए और वक्त आगे निकलता गया। एक छोटा सा स्टेशन आया जहाँ सिर्फ दो लोग उतारे। एक बूढ़ी औरत ने मुस्कुरा कर रेल को दुआ दी। उस दुआ का असर न जाने क्यों दिल तक उतर गया। शाम होने लगी, आसमान रंगी रंग से भर गया। रेल की खिड़की पर सूरज का अक्स चमक रहा था। एक बच्चा अपनी माँ के कंधे पर सो गया। उसके चेहरे पर सुकून था। मैंने सोचा, शायद असली दौलत ऐसी ही नींद होती है। रात ने अपनी चादर फैला दी। रेल की खिड़की में सितारे दिखने लगे। हर सितारा एक अनजानी मंजिल जैसा लग रहा था। रेल की हल्की हल्की आवाज दिल की धड़कन से मिल गई। और सफर एक गीत बन गया जिसे सिर्फ मुसाफिर समझ सकते हैं। मैंने डायरी का एक सफा खोला और सिर्फ एक जुमला लिखा। रास्ते कभी थकते नहीं, थक तो सिर्फ मुसाफिर जाते हैं।
फिर डायरी बंद कर दी और खिड़की से बाहर देखने लगा। दूर एक जंगल अंधेरे में सो रहा था और उसके ऊपर चांद मुस्कुराता था। रेल धीरे धीरे अपनी मंजिल के करीब पहुंचने लगी, मगर दिल चाहता था ये सफर कभी खत्म ना हो। तब मुझे एहसास हुआ कुछ लोग मंजिल के लिए सफर करते हैं और कुछ लोग सफर के लिए जीते हैं। मैं दूसरी किस्म का मुसाफिर था। सुबह जब अगली रोशनी फैली, ट्रेन अपनी मंजिल पर रुक चुकी थी, मैं नीचे उतर गया। मगर मेरा दिल अब भी उस खिड़की के पास बैठा था। आज भी जब कहीं से रेल किस्से की सुनता हूँ, मुझे वो लंबा सफर याद आ जाता है, जहाँ हर मोड़ पर एक नई उम्मीद मिली थी और हर नए स्टेशन ने एक नया सबक दिया था। इसलिए अगर कभी जिंदगी तुम्हें रोकने लगे तो किसी रेल का सफर जरूर करना। हो सकता है मंजिल ना बदले मगर तुम जरूर बदल जाओगे। सुबह का वक्त था, स्टेशन अभी पूरी तरह जागा नहीं था। प्लेटफॉर्म पर हल्की सी धुंध थी और चाय की महक हवा में घुल रही थी। दूर से एक नीली रेलगाड़ी आहिस्ता आहिस्ता नजर आई। उसकी सीटी ने खामोशी को छू लिया और सफर ने आंखें खोल दी। मैंने अपना छोटा सा बस्ता उठाया और खिड़की के पास वाली सीट चुन ली। ट्रेन धीरे धीरे चल पड़ी, जैसे वक्त अपनी कहानी लिखने लगा हो। पीछे छूटे प्लेटफॉर्म हाथ हिला कर अलविदा कह रहे थे। हर चेहरा एक लम्हा था जो धीरे धीरे धुंधला होता गया। खेतों के दरमिया से रेल हवा की तरह गुजरती रही। सरसों के फूल मुस्कुरा रहे थे और धरती गीत गा रही थी। दूर एक पुरानी पानी की टंकी सूरज की रोशनी में चमक रही थी। उसके पास एक छोटा गांव था, जहाँ बच्चे रेल को देखकर हाथ हिला रहे थे। मैं भी मुस्कुरा दिया बिना किसी वजह के। कभी कभी अजनबी खुशियाँ सबसे गहरी होती है। रेल एक लंबी सुरंग में दाखिल हुई। हर तरफ अंधेरा छा गया, मगर कुछ ही लम्हों बाद रोशनी दोबारा मिल गई। तब समझ आया हर मुश्किल हमेशा नहीं रहती, हर सुरंग का एक दूसरा सिरा होता है। जहाँ रोशनी इंतजार करती है। पहाड़ों के पास से गुजरते हुए हवा और ठंडी हो गई। बदल इतने करीब थे जैसे हाथ बढ़ाओ तो छू लो। एक बुजुर्ग अपनी डायरी लिख रहा था, उसकी आंखों में सुकून था। मैंने पूछा क्या लिख रहे हैं? वो मुस्कुरा कर बोला, सफर कभी याद नहीं रहता, उसके एहसास याद रहते हैं। मैं देर तक उस बात को दिल में दोहराता रहा और खिड़की के बाहर बदलते मंजर देखता रहा। एक
एक नदी रेल के साथ साथ बह रही थी, कभी करीब कभी दूर, जैसे दो पुराने दोस्त बिना अल्फाज के साथ चल रहे हो। दोपहर को सूरज तेज हो गया, मगर हवा नरम रही। पेड़ पीछे की तरफ भागते नजर आए, और वक्त आगे निकलता गया। एक छोटा सा स्टेशन आया, जहाँ सिर्फ दो लोग उतारे। एक बूढ़ी औरत ने मुस्कुरा कर रेल को दुआ दी। उस दुआ का असर न जाने क्यों दिल तक उतर गया। शाम होने लगी, आसमान रंगी रंग से भर गया। रेल की खिड़की पर सूरज का अक्स चमक रहा था। एक बच्चा अपनी माँ के कंधे पर सो गया, उसके चेहरे पर सुकून था। मैंने सोचा शायद असली दौलत ऐसी ही नींद होती है। रात ने अपनी चादर फैला दी। रेल की खिड़की में सितारे दिखने लगे, हर सितारा एक अनजानी मंजिल जैसा लग रहा था। रेल की हल्की हल्की आवाज दिल की धड़कन से मिल गई। और सफर एक गीत बन गया, जिसे सिर्फ मुसाफिर समझ सकते हैं। मैंने डायरी का एक सफा खोला, और सिर्फ एक जुमला लिखा। रास्ते कभी थकते नहीं, थक तो सिर्फ मुसाफिर जाते हैं। फिर डायरी बंद कर दी, और खिड़की से बाहर देखने लगा। दूर एक जंगल अंधेरे में सो रहा था, और उसके ऊपर चांद मुस्कुराता था। रेल धीरे धीरे अपनी मंजिल के करीब पहुंचने लगी, मगर दिल चाहता था ये सफर कभी खत्म ना हो। तब मुझे एहसास हुआ, कुछ लोग मंजिल के लिए सफर करते हैं, और कुछ लोग सफर के लिए जीते हैं। मैं दूसरी किस्म का मुसाफिर था। सुबह जब अगली रोशनी फैली, ट्रेन अपनी मंजिल पर रुक चुकी थी। मैं नीचे उतर गया, मगर मेरा दिल अब भी उस खिड़की के पास बैठा था। आज भी जब कहीं से रेल किस्से की सुनता हूँ, मुझे वो लंबा सफर याद आ जाता है। जहाँ हर मोड़ पर एक नई उम्मीद मिली थी, और हर नए स्टेशन ने एक नया सबक दिया था। इसलिए अगर कभी जिंदगी तुम्हें रोकने लगे, तो किसी रेल का सफर जरूर करना। हो सकता है मंजिल ना बदले, मगर तुम जरूर बदल जाओगे। सुबह का वक्त था, स्टेशन अभी पूरी तरह जागा नहीं था। प्लेटफॉर्म पर हल्की सी धुंध थी, और चाय की महक हवा में घुल रही थी। दूर से एक नीली रेलगाड़ी आहिस्ता आहिस्ता नजर आई। उसकी सीटी ने खामोशी को छू लिया, और सफर ने आंखें खोल दी। मैंने अपना छोटा सा बस्ता उठाया, और खिड़की के पास वाली सीट चुन ली। ट्रेन धीरे धीरे चल पड़ी, जैसे वक्त अपनी कहानी लिखने लगा हो। पीछे छूटे प्लेटफॉर्म हाथ हिला कर अलविदा कह रहे थे। हर चेहरा एक लम्हा था, जो धीरे धीरे धुंधला होता गया। खेतों के दरमियां से रेल हवा की तरह गुजरती रही।
सरसों के फूल मुस्कुरा रहे थे और धरती गीत गा रही थी। दूर एक पुरानी पानी की टंकी सूरज की रोशनी में चमक रही थी। उसके पास एक छोटा गांव था जहाँ बच्चे रेल को देखकर हाथ हिला रहे थे। मैं भी मुस्कुरा दिया बिना किसी वजह के। कभी कभी अजनबी खुशियाँ सबसे गहरी होती है। रेल एक लंबी सुरंग में दाखिल हुई। हर तरफ अंधेरा छा गया, मगर कुछ ही लम्हों बाद